तो हेलो दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों मैं आज बात करने वाला हूँ, क्या आप भी आईएमओ यूज़ करते हैं ऑडियो कॉल वीडियो कॉल के लिए। और कभी कभी होता क्या है दोस्तों कि आप इधर से कॉल करते हैं या आपके घर से कोई फैमिली वाले कॉल कर रहे हैं और होता क्या है कि आपका कॉल बिल्कुल ही नहीं सुनाई देता है। आपको दिखाई देता है कि कॉल मेरा रिसीव हो गया है या उधर से कॉल आता है तो आपने रिसीव कर लिया, लेकिन बिल्कुल ही साउंड नहीं आता है। उसमें बिल्कुल साउंड नहीं आने के कारण आपको मालूम पड़ेगा कि हो सकता है मेरा माइक ख़राब हो गया है या स्पीकर ख़राब हो गया है, आप ये सोचते होंगे। तो इससे आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है। तो देखिए दोस्तों, मेरा भी सेम प्रॉब्लम ऐसा हुआ था, बिल्कुल ही आवाज़ नहीं आ रहा था। मैं भी सोच रहा था कि मेरा माइक या स्पीकर में प्रॉब्लम है, लेकिन देखिए दोस्तों, मैं कुछ सेटिंग को करके फिर से अपने फ़ोन को पहले जैसा फिर से अभी मेरा बात हो रहा है। तो देखिए दोस्तों, आपको भी मैं अगर आपके प्रॉब्लम है तो 100% इसका मैं सोल्यूशन आज बताने वाला हूँ कि आप ये सेटिंग को करेंगे तो आपका भी प्रॉब्लम 100% दूर हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट कर लीजिएगा, क्योंकि मैं हमेशा ऐसा ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाता रहता हूँ। तो चलिए दोस्तों, मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि कैसे इस सेटिंग को आपको करना है। तो देखिए, आपको सबसे पहले जाना है सेटिंग पे जाना है। सेटिंग पे जाने के बाद से आपको करना क्या है, सेटिंग का सर्च बार में आपको क्लिक कर देना है, सबसे ऊपर ही होगा। इसमें क्लिक करने के बाद सबको इसमें लिख देना है क्या, रीसेट, RESCT, रीसेट आपको इससे लिख देना है। रीसेट आप लिखेंगे सेटिंग के सर्च बार में तो आपको सबसे टॉप में ही आपको दिख जाता है रीसेट वाईफाई मोबाइल नेटवर्क एंड ब्लूटूथ। तो आपको इसी पे क्लिक कर देना है। ऐसा क्लिक करने के बाद से सबसे नीचे में आपको दिख जाता होगा रीसेट नेटवर्क। देखिए दोस्तों, आप घबराने का नहीं, क्योंकि आपका फ़ोन का रीसेट मैं नहीं बता रहा हूँ, आपका जो फ़ोन का जो नेटवर्क है, नेटवर्क का रीसेट मैं आपको एक बार करने को बोल रहा हूँ। क्योंकि कभी कभी नेटवर्क का इशू थोड़ा सा हो जाता है, जो नेटवर्क वीक हो जाता है। तो अगर आप नेटवर्क का रीसेट एक बार कर देते हैं तो क्या होता है, आपका नेटवर्क फिर से बूस्ट हो जाता है और फिर से आपका मोबाइल है ना पहले की जैसा काम करने लगता है और नेटवर्क कैच बराबर करता है। क्योंकि नेटवर्क वीक रहेगा तो कोई भी आपका मोबाइल में कुछ भी प्रॉपर तरीके से नहीं हो पाता है। तो आपको एक बार इसे रीसेट सेटिंग सबसे नीचे आपको दिख जाता है, इस पर आपको एक बार क्लिक करना है। देखिए, अब ओके कर देंगे। उसके बाद से देखिए आपको क्या कह रहा है, वांट टू रीसेट, क्या आप चाहते हैं रीसेट करने के लिए, तो आपको ओके पे क्लिक कर देना है। देखिए, मैंने क्लिक कर दिया। नेटवर्क हैज़ बीन रीसेट, मतलब आपका नेटवर्क रीसेट हो गया। तो आपका देखिए इससे कर दिए तो आपका प्रॉब्लम समझ लिए कि 100% सही हो जाएगा वो साउंड वाला। तो चलिए दोस्तों, मैं अभी बैक चल रहा हूँ। देखिए दोस्तों, अगर आप इसमें कुछ और एडवांस सेटिंग करना चाहते हैं, अगर मान लीजिए कभी कभी जैसे वीडियो कॉल आप कर रहे हैं और क्या होता है कि बात आपका कभी कभी रुक रुक के होता है या वीडियो आपका बफरिंग करता है, तो उसके लिए मैं आपको बता रहा हूँ कि सेटिंग में आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले उसमें भी आपको सेटिंग में ही जाना है। सेटिंग में जाने के बाद से आपको करना क्या है, इधर ऐप्स आपको क्लिक करना है। देखिए, ऐप्स पे आपको क्लिक कर लेना है। ऐप्स पे क्लिक करने के बाद से फिर से आपको मैनेज ऐप्स पे क्लिक करना है। एक बार मैनेज ऐप्स पे क्लिक करने के बाद से आपको उसके बाद से आपको इसमें करना क्या है, आपको इसमें आईएमओ आपको देखना है कि आईएमओ हमारा किधर है। तो देखिए, मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ, इसमें आईएमओ आपको सर्च कर लेना है कि आईएमओ किधर है। तो देखिए, ये रहा हमारा आईएमओ पे आपको क्लिक कर देना है। ऐसा क्लिक करने के बाद से आपको करना क्या है, जिसे सबसे नीचे आपको दिख जाता होगा फोर्स स्टॉप ऑन इंस्टॉल क्लियर डाटा। तो आपको क्या करना है, एक बार फोर्स स्टॉप पे आपको क्लिक कर देना है। देखिए, करेंगे तो ऐसा आएगा, तो आपको ओके कर देना है। फोर्स स्टॉप हो गया। फिर से अगर आपको और कुछ करना है तो एक बार आप काम कीजिएगा, क्लियर डाटा है ना इधर सबसे लेफ्ट में, लेफ़्ट साइड नीचे में आपको क्लियर डाटा पे भी आपको एक बार क्लिक कीजिएगा। उसके बाद क्लिक करने के बाद से आपको दिख जाता होगा क्लियर ऑल डाटा क्लियर केस। तो क्लियर ऑल डाटा पे आपको नहीं क्लिक करना है ना, तो आपका आईएमओ का पूरा डाटा डिलीट हो जाएगा, जो भी फोटो चैटिंग कुछ भी किया है पूरा डिलीट हो जाएगा। तो आपको सबसे नीचे देखिए क्लियर केस दिख रहा है, तो क्लियर केस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लियर केस पर क्लिक करने के बाद से आपको ओके कर देना है। तो देखिए, ये प्रॉब्लम आपका 100% सॉल्व हो जाएगा। कभी कभी देखिए कितना भाई लोग कमेंट किए हैं कि वीडियो कॉल क्या होता है, कैमरा ही नहीं ओपन होता है। तो देखिए, आपने कैमरा का परमिशन ही नहीं दिया है तो कैसे होगा। तो देखिए दोस्तों, उसके लिए आपको आईएमओ पे फिर से इसे
वही सेटिंग में जाकर क्लिक करने के बाद से आप देख सकते हैं इधर ऐप परमिशन दिया है, तो ऐप परमिशन पे आपको क्लिक करना है। ऐसा ऐप परमिशन पे क्लिक करेंगे तो ऊपर सबसे दिख जाता होगा कैमरा, आपको दिख जाता होगा। तो कैमरा आप क्लिक करेंगे तो देखिए नीचे में क्या दिख रहा है, ऊपर में अलाउ ओनली वाइल यूजिंग द ऐप, यानी कि आप जब कैमरा कब ओपन होगा, जब IMO एप्लीकेशन आप ओपन करते हैं तो कैमरा उस टाइम ओपन होगा। उसके नीचे आस्क एवरी टाइम या नीचे डोंट अलाउ है, तो डोंट अलाउ अगर आपका है तो आपको सबसे ऊपर में कर देना है, तभी आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा। तो दोस्तों ये रही आज की एक बहुत ही इंफॉर्मेटिव जानकारी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा, उस चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं कोई नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद